हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में आपको बताता हूँ अपनी जो बाइक होती है, जो भी आपके पास बाइक है या स्कूटी है, इसमें गाइस जो हैंडल में वाइब्रेशन आता है उस प्रॉब्लम का आप कैसे सॉल्व करें। ठीक है, और इसमें आपको बताऊँगा अगर आप ये प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कराएंगे तो आपकी गाड़ी में आगे चल के क्या दिक्कत आ सकती है और फिर वो कई बार सही भी नहीं होती है। ठीक है, तो पूरा देखिए वीडियो लास्ट तक, आपको बताता हूँ। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर कोई क्वेश्चन हो तो वीडियो के नीचे मुझे कमेंट कीजिएगा। ठीक है, क्योंकि अभी अपनी गाड़ी में हैंडल में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन आ रहा है और ये भी बताऊंगा किस रीज़न से आ रहा है। ठीक है, हाँ तो गाइज़ ये रही अपनी बाइक। आप सबको तो पता ही है अपने पास जो बाइक है। तो गाइज़ इसमें ना गाइज़ अभी लेटेस्ट में जो प्रॉब्लम आ रही है वो 2-3 चीज़ की आ रही है, वो आपको बता देता हूँ। तो इसमें अभी मैं हैंडल के वाइब्रेशन के बारे में बात करूँगा, वो कितनी ख़तरनाक होती है हैंडल का वाइब्रेशन, और इसे सही कराना कितना ज़रूरी है ये आपको मैं बताता हूँ। तो गाइज़ अभी अपना जो हैंडल है मैंने इसको सुबह यहाँ से टाइट किया। ठीक है, और टाइट करने की प्रोसेस आपको पता है, यहाँ से ये बड़ा बोल्ट खोलना पड़ता है। ठीक है, और बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर आपको दिख रहा हो तो यहाँ से एक स्क्रू ड्राइवर, बड़ा सा स्क्रू ड्राइवर लगा के हैमर से इसको अपन इस साइड ठोकेंगे, मतलब इसको हैमर से इसके ऊपर ठोकेंगे तो क्या बोलते हैं, आपका हैंडल टाइट हो जाता है। और फिर उसके बाद आपको ये जो बोल्ट होता है बड़ा वाला, इसको आपको टाइट कर देना है। लेकिन गाइस हुआ क्या, जब मैंने इसको टाइट किया तो उसके बाद में क्या दिक्कत आ रही कि हैंडल एक साइड से बहुत ज़्यादा टाइट हो गया। ठीक है, एक साइड से बहुत ज़्यादा टाइट हो गया और एक साइड से थोड़ा लूज़, मतलब जैसे कि ये अभी अपना हैंडल खुला हुआ है, तो अगर मैं इस साइड करूँगा तो थोड़ा ज़्यादा टाइट है, और अगर इस साइड करूँगा तो लूज़ है। तो ये प्रॉब्लम होती है गाइस। आपको बता देता हूँ ये प्रॉब्लम कब होती है, जब यहाँ की जो अंदर बैरिंग होती है, बैरिंग कहते हैं, बैरिंग भी बोल सकते हैं आप इसको, या कॉनसेट बोल सकते हैं, कॉनसेट ही बोलते हैं वैसे। बैरिंग में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसमें बैरिंग में जैसी बॉल होती है छर्रा कटोरी, वैसे इधर बॉल होते हैं। ठीक है, तो वो होते हैं इसके अंदर। तो वो गाइस क्या होता है, कड़े आते हैं बॉल जैसे वैसे गोल गोल। ठीक है, वो कड़े आते हैं और उस वजह से क्या होता है, आपकी गाड़ी में हैंडल टाइट की प्रॉब्लम आएगी या लूज़ की प्रॉब्लम आएगी। ठीक है, तो अभी ये क्या है ना गाइस, वो ख़राब हो चुके हैं। ठीक है, और ये कहाँ कहाँ होते हैं, एक आपका कॉनसेट यहाँ पे लगा हुआ होता है। ठीक है, ये आप देख रहे होगे, कवर है पूरा, ये इसके नीचे होता है। ठीक है, इसको देखो मैं उठा के दिखाता हूँ तो आपको दिख रहा होगा पूरा जंग लग चुका है। ठीक है, एक इसके अंदर होता है। ठीक है, और ये गाइस कभी इसमें आप ऐसा नहीं कि इसको आपको रिपेयर करना है, मतलब ये रिपेयर तो पहली बात होता नहीं है, आपको इसके लिए मैकेनिक के पास ही जाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें जाती है गाइस, इसको लगाने में जाती है बहुत प्रॉब्लम। ठीक है, इसमें क्या होता है, पूरी टी निकलती है, टी निकलने के बाद इसमें कॉलर होती है, मतलब कौन साइड में, वो कॉलरों को दोनों को बाहर निकालना पड़ता है। यहाँ ऊपर 2 कॉलर होती है, और एक और बताता हूँ आपको नीचे कहाँ पे होती है। एक देखो यहाँ से अगर आपको दिख रहा होगा तो ये जहाँ पे मैंने फिंगर रखी ना, यहाँ भी होती है। ठीक है, और देखो यहाँ दिख रही है आपको, सॉरी ऊपर कह रहा था, यहाँ देख रहा हूँ नीचे यहाँ पे जहाँ पे कार्बन लगा हुआ, कार्बन कह रहा हूँ, डस्ट लगी हुई, यहाँ पे भी लगी हुई। इसके अंदर भी छर्रा कटोरी होती है। ठीक है, कॉलर मतलब छर्रा कटोरी का मतलब उसी को मैकेनिक लोग की भाषा में उसको छर्रा कटोरी कहते हैं, और बाकी इसको कॉनसेट कहते हैं। तो गाइस इसके अंदर की जो बॉल बैरिंग होती है वो कट जाती है, मतलब कटने का मतलब उसका जो बॉल होती है वो कट के पतली हो जाती है, और फिर उससे क्या होता है, अपना हैंडल किसी साइड अपन करोगे तो टाइट लगेगा और किसी साइड लूज़ लगेगा। और फिर अगर गाइस ये प्रॉब्लम आ जाती तो आपका, अगर आप अपना हैंडल टाइट भी करोगे ना तो वो काम नहीं करेगा। ठीक है, मतलब अगर आपका जैसे आप गड्ढे में आओगे तो धड़ धड़ करके आवाज़ आएगी। ठीक है, और वो धड़ धड़ जो आवाज़ आती है उससे आपकी गाड़ी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। वो प्रॉब्लम ये है कि जो इसकी जो मेन टी होती है, इसके अंदर एक टी होती है, और वो टी के अंदर आप देखोगे ये जो दिख रही है ना, ये यहाँ से आप देख रहे हो, ये जिसमें सस्पेंशन का पाइप लगाओ, ये पूरी टी होती है। तो गाइज़ अगर वो आप टाइम पे कॉनसेट चेंज नहीं कराते हो, जैसे जब ख़राब हो गया उसके 3-4 महीने बाद भी अगर आप उसको चेंज नहीं करवाते हो और आपका ऐसे ही हैंडल चलते रहता है, तो गाइज़ क्या होता है, फिर अंदर जो टी होती है उस पर लोड आने लग जाता है, और फिर वो क्या होता है, एक साइड से किधर से भी कटने लग जाती है टी। और फिर गाइज़ जब टी कट जाती है उसके बाद अगर आप काम कराओगे तो आपका हैंडल का काम सक्सेस नहीं होगा, फिर आपको टी ही चेंज करना पड़ेगी। और आपके व्हील ये जो सस्पेंसन होता है गाइस, अगर आप ये दोनों हाथ से मेन स्टैंड पे लगा के अगर जब आपने सस्पेंसन को पकड़ के गाइस हिलाओगे तो आपको यहाँ पे डग मतलब प्ले आ जाएगी। ठीक है, और प्ले आने के कारण आप भी जब भी आप बाइक को कहीं भी चलाओगे कैसा भी हल्का सा भी गड्ढा आएगा तो बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन आएगा। ठीक है गाइस,
तो ये बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी किसी बाइक में या स्कूटी में भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो पहले सबसे पहले आप हैंडल टाइट करवा के देख लें, ठीक है। ये प्रॉब्लम गाइस कब आती है, जब आपकी गाड़ी पुरानी हो जाती है। जैसे ये तो वैसे हर 1.5-2 साल में ख़राब हो जाता है कॉन्सेप्ट, और ये आपकी बाइक चलाने के ऊपर डिपेंड रहता है। जैसे अगर आपके इधर रोड सही नहीं है, गड्ढे वड्ढे ज़्यादा है, या कभी आपका सस्पेंसन ख़राब हो गया, तो ये सब चीज़ों पे लोड आता है। तो ये ख़राब हो जाता है तो आपको इसको टाइम पे चेंज करवाना। अगर आप इसको टाइम पे चेंज नहीं करवाओगे तो आपकी गाड़ी में हैंडल की टी में काम आ जाएगा, चाहे वो कोई भी बाइक हो, चाहे कोई भी स्कूटी हो। फिर उसमें आपकी गाड़ी, आप जब भी आप अपनी बाइक को रन करोगे, मतलब रोड पे चलाओगे, आपको मज़ा बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है गाइस। तो इतना ही था इस वीडियो में। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर कोई क्वेश्चन हो तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा आपकी बाइक में वाइब्रेशन आ सकता है, ठीक है गाइस। बाय बाय, मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर लीजिएगा, और यहाँ भी आप मैसेज भेज सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत हो तो, ठीक है।